अस्सलामुअलैकुम। चौधरी कॉस्मेटिक चैनल के साथ मैं हूं आबिद लतीफ। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। चौधरी कॉस्मेटिक क्रीम ब्लॉक मार्केट लामा इकबाल टाउन लाहौर में शॉप है। शॉप की टाइमिंग जो है 1 बजे से लेकर रात 9 बजे तक है। आपने 8 साढ़े 8 बजे तक आना है, उसके बाद आपको शॉप जो है क्लोज मिलेगी, इसलिए टाइम से आपने आना है। अगर आप नई शॉप पे आ सकते हैं, आप इस नंबर पे राब्ता करें, पूरे पाकिस्तान में आपको ऑनलाइन डिलीवर भी हो जाएगा। आज की मेरी वीडियो बड़ी जबरदस्त है। अक्सर कस्टमर मैसेज करते हैं कि आबिद भाई कोई ड्रायर अच्छा बताएं। आज आपको 2 ड्रायर बताऊंगा, एक नॉर्मल वाला, एक थोड़ा हैवी वाला। अगर आपका थोड़ा बहुत काम है, यानी कि आपने हल्के फुल्के बाल ड्रायर करने हैं, तो आपने घर में जो ड्रायर यूज करना है वो एक बड़ा जबरदस्त ड्रायर है मेरे पास। मैं उसको तकरीबन 10-12 साल से सेल कर रहा हूँ। आउट क्लास रिजल्ट है और वो खराब भी नहीं होता। सिर्फ उसको गिरने से बचाना है आपने, और यूपीएस पे नहीं चलाना। आपका 5, 6, 7, 8 साल चलेगा। उसकी बस केयर है कि आप उसको टूटने से बचाएं, बाकी वो जो है खराब नहीं होता। और एक मेरे पास हैवी ड्रायर है, उसको मैंने बहुत ज्यादा सेल किया है और आउट क्लास रिजल्ट है उसका, और वो प्रोफेशनल यूज है, यानी कि सैलून वगैरह पे जिसको कहते हैं ना, बहुत हैवी। आपको अगर उसकी जो थ्रो चाहिए और उसका रिजल्ट बड़ा जबरदस्त चाहिए कि आप 10 मिनट में अपने जितने भी बाल आपके जो वेट हैं उसको ड्राई करने के लिए बड़ा जबरदस्त है। वो दोनों आपको दिखा देता हूं और साथ प्राइस भी बता दूंगा। और आपने दोनों में से जोन सा भी परचेज करना है, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये स्ट्रेटनर और ड्रायर ऐसी चीजें होती हैं, इसमें कोई अच्छा मशवरा दे दे वो सबसे बेस्ट होता है। वरना आप ढूंढते रहते हैं, आप पैसे जाया करते रहते हैं, आपको अच्छी चीज नहीं मिलती। अब एक जो मेरे पास ये मुनासिब प्राइस वाला है, जो आप इसको कैरी भी कर सकते हैं, कहीं ले भी जा सकते हैं। ये छोटे साइज में मोजर का ड्राई है, आउट क्लास रिजल्ट है। और इसको जब आपने खोलना है, इसके अंदर से ये ड्रायर निकलेगा और इसकी वायर भी हैवी वाली है। वायर इस तरह की है, खुदा ना खासा अगर थोड़ा सा लाइट कम ज्यादा होती है तो कोई आपको प्रॉब्लम ना हो। और ये फोल्डिंग में है, इसको आप ऐसे करेंगे ये ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा। और इसमें हॉट एंड कूल दोनों एयर हैं, यानी कि आप इसको ऑन करते हैं, ठंडी हवा भी आएगी, फिर उसके बाद नॉर्मल गर्म आएगी, फिर उसके बाद जो है तेज गर्म आएगी, यानी कि दोनों काम हो जाते हैं, गर्मी सर्दी दोनों में आप इसको यूज कर सकते हैं। बड़ा जबरदस्त रिजल्ट है। वायर थोड़ी हैवी वाली होती है, इसलिए जो है ये खराब नहीं होता। मुनासिब प्राइस है, बहुत ही मुनासिब प्राइस है। ये आपको जो है चौधरी कॉस्मेटिक से 3000 रुपए का मिलेगा। और इसका रिजल्ट मैं कहता हूं, अगर आप 3000 रुपए एक दफा भर लेते हैं, आपका ये अगर 5-6 साल चल जाता है, मेरे हिसाब से कुछ भी नहीं है। बहुत मुनासिब प्राइस है और इसकी थ्रो भी बड़ी जबरदस्त है। स्विच मैंने लगा दिया इसकी, मैं आपको थ्रो भी चेक करवा देता हूं। अब ये देखें, ये इसकी सबसे पहले नंबर पे ये फुल ठंडी थ्रो है। उसके बाद ये स्पीड थोड़ी स्लो हो गई है इसकी, ये थोड़ा नॉर्मल गर्म में है। ये इसकी थ्रो बड़ी जबरदस्त है और फुल इसकी जो गर्म है। और जब मैं इसको तेज करूंगा, फुल हीट वाली जो है एयर इसकी होगी। अब ये फुल गर्म है ये, यानी कि गर्म हवा इसकी आ रही है। ये तीनों स्पीडें इसकी, यानी कि आपको ठंडी हवा भी मिलेगी, नॉर्मल गर्म भी मिलेगी, और फुल गर्म अगर आपको सर्दियों में चाहिए तो वो भी मिलेगी। ये मैंने आपको चला के भी दिखा दी है। मोजर ब्रांड है, बड़ा जबरदस्त है। और आप इसको ये आप फोल्ड करके कहीं भी लेके जा सकते हैं। बड़ा अच्छा रिजल्ट है, मुनासिब प्राइस है, 3000 रुपए का आपको ये मिलेगा। अब मैं आपको जो है हैवी वाला दिखाता हूँ, उसका भी बड़ा अच्छा रिजल्ट है। दूसरे नंबर पे जो ड्रायर है वो ये फिलिप्स का है, सैलून एंड ड्राई एंड स्टाइल। सैलून के लिए या वैसे आपको हैवी वाला ड्रायर चाहिए, आप कहते हैं कि जी टाइम आपके पास नहीं है, आपने जल्दी जल्दी में ड्रायर करना है, आपके घर में यानी कि 3-4 लोग हैं, तो आप ये वाला परचेज कर लें। इसमें 2 इसके आगे स्टाइलिंग के लिए होते हैं, एक ये वाला ये शेप होती है, और एक दूसरा इसके अंदर जो है वो ये है। ये देखिए इस तरह की शेप में जो है 2 स्टाइलिंग में है। और ये बहुत वजनी है, मतलब यानी कि हैवी वाला है, जिसका यानी कि आप ड्रायर पकड़ते साथ आपको पता चल जाएगा कि वाकई इसका रिजल्ट बड़ा जबरदस्त है। और इसकी वायर भी बहुत लंबी है, वायर हैवी, बहुत हैवी वाली है। इसमें 3-4 ऑप्शन बड़े जबरदस्त हैं। आप इसको देखेंगे, आपने कहना है कि यही वाला परचेज करना चाहिए। और ये भी बहुत मुनासिब प्राइस में है, ये आपको 5000 का मिलेगा। अगर आप यही वाले जो ड्रायर हैं किसी बड़े स्टोर पे जाते हैं, आप उनको कहते हैं कि अच्छा ड्रायर दे दें, वो 1 साल की वारंटी देते हैं आपको। यही वाले जो ड्रायर में आपको जो 5000 रुपए का दे रहा हूँ, ये आपको 8-9000 रुपए का मिलेगा। और छोटा ड्रायर जो है वो आपको 5000 रुपए का मिलेगा। बहुत मुनासिब प्राइस है, लेकिन क्वालिटी बहुत आउट क्लास है। अब इसकी वायर इतनी लंबी है कि आप इसको जहां मर्जी ले जाएं, एक कमरे से दूसरे कमरे तक ले जाएं, इतनी ज्यादा वायर इन्होंने दी हुई है। इसको भी मैं लगा के दिखाता हूं आपको। अब इसमें ये ऑप्शन चेक करें, ये सबसे नीचे जो है ना, ये थ्रो मैंने की है, ये नॉर्मल थ्रो है इसकी। और इसके वो जो रेड कलर का बटन है, इसके अंदर ऑप्शन ये है कि इसको आपने हीट को जो है इसकी को कम भी कर सकते हैं, ज्यादा भी कर सकते हैं। ये दरमियान में रखेंगे थोड़ी नॉर्मल हीट हो जाएगी, इसको बिल्कुल ऊपर करेंगे तो ये बिल्कुल 0 हीट हो जाएगी, यानी कि अब ठंडी हवा सिर्फ आएगी। अब इसमें एयर जो है इसकी इतनी जबरदस्त थ्रो है इसकी, अभी भी थ्रो बहुत ज्यादा। अब इसको जो आप ऐसे करेंगे, ये समझिए आप एक कमरे में खड़े हुए हैं, दूसरे कमरे तक इसकी थ्रो जाएगी, इतनी हैवी थ्रो है, यानी कि बहुत ज्यादा
ये बर्दाश्त नहीं होती, इतनी तेज थ्रो है। ये देखें डब्बे भी उड़ रहे हैं इसके। उसके बाद एक इसमें ऑप्शन बड़ा जबरदस्त है, यहाँ पे ना एक बटन नजर आ रहा है आपको। अगर आपने इसको फुल गर्म किया हुआ है, फुल गर्म के बाद आप इसको चाहते हैं कि आपको बहुत ज्यादा गर्म हवा लग रही है, आपने इसको बटन को दबाना है, फौरी फौरी ठंडी हो जाएगी। यानी कि इसको पकड़ के रखेंगे, जो गर्म हवा होगी वो फौरी ठंडी हो जाएगी। ये 3-4 ऑप्शन है इसके, और बहुत ही हैवी वाला ड्रायर है। इसको आप परचेज कर लें। आपने कहना है कि आबिद भाई 2 दफा यूज किया, पैसे पूरे हो गए। 5,000 रुपए इसकी प्राइस है, आउट क्लास रिजल्ट है। दोनों ड्रायर बड़े जबरदस्त हैं। अगर आपको नॉर्मल चाहिए तो आप मोटर वाला लें, अगर आपको हैवी वाला चाहिए तो आप ये फिलिप्स का लें। इंशाल्लाह आपको दोनों का रिजल्ट बड़ा जबरदस्त मिलेगा। और ये आपके लिए स्पेशल वीडियो है। काफी देर से डिमांड आ रही थी कि आबिद भाई ड्रायर कोई अच्छे बताएं। ये आपको ड्रायर मैंने दोनों बता दिए हैं। अब जैसा आपको चाहिए आप इसको परचेज करके यूज करें, और भाई को दुआओं में याद रखें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।